गाइस, अभी आप चैनल पे स्वागत है वी आर इंडियंस पे। और अभी हम दिखेंगे अपनी नई आरसी कार। इसकी खासियत बताओ, ये देखो, ये आता है एक बैटरी। देखो, ये है उसकी बैटरी। अभी मैंने चार्जिंग पर लगाई, निकालता हूँ। मैंने निकाल दी। ये ऐसी आती है इसकी बैटरी। ऐसे देखो, अभी मैं लगाऊंगा। बेसिकली आपको अभी दिखाता हूँ। बेसिकली ये आई है बहुत दूर से, जैसे मुंबई जैसे शहर पे। कैमरा का स्टैंड आइए ऐसे लग गया। ये ऐसे कैमरा मैन होता है, अच्छा होता है। अभी हम इसके थोड़ी टेस्टिंग भी कर सकते हैं। ये पेयर हो गई। इस मोबाइल को काबू तो रखता हूँ स्टेबल तरीके से। ये बहुत अच्छी गाड़ी है। इसकी प्राइस बताओ तो करीब 6000 की। यहाँ पर अभी बता दो। अभी हम थोड़े देखेंगे इसके टेस्ट बाहर जाके। गाइस, ये कैमरा हम इसको यहाँ पर चलाएंगे। ये बहुत तरीके की ये गाड़ी। देखो, लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। और पहले मैं तो गाइस, आपको गाड़ी कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक करते हैं। क्योंकि मैंने आज ही यूट्यूब चैनल खोला है, मैं पहली बार कैमरा के एकदम आया हूँ गाड़ी। तो गाइस, बाय।